केदारनाथ की यात्रा के बाद आए हैं तुंगनाथ यात्रा पर। यात्रा से पहले बहुत असमंजस था, जाएं कि नहीं जाएं, पता नहीं कितना कठिन है। और सही में बहुत ही अच्छा यात्रा है तुंगनाथ जी का। यहाँ से चंद्रशिला दिखाई देता है और रावणशिला। मंदिर से 1 किलोमीटर ऊपर चंद्रशिला
जहाँ से पूरे पीक दिखाई देते हैं, उमेरू, सुमेरू, हाथी पर्वत, नंदा कुंटी, नंदा देवी, पंचचूली में पूरा हिमालय दिखाई देता है। अभी हम सब तुंगनाथ की यात्रा पर गए, ऊपर चढ़ाई किए और वापस भी आ गए और सभी सकुशल मंगल हैं और जाके बहुत अच्छा लगा। और वहाँ पे हमने बहुत अच्छे से दर्शन किए। वहाँ तुंगनाथ जी के दर्शन करते वक्त बहुत सुकून का महसूस हुआ। आँख बंद किए तो ऐसा लगा कि हाँ 1-2 सेकंड के लिए तो शायद कनेक्शन बना। फिर नीचे उतरते उतरते उमेश जी से बात हो रही थी कि भाई एक तरफ तो हम ऐसा कहते हैं कि हम मूर्ति पूजा में बिलीव नहीं करते, और दूसरी तरफ जब मूर्ति के सामने आँख जोड़ा और प्रार्थना की तो ऐसा लगा कनेक्शन भी हो रहा है, तो ऐसा लग रहा है वो भी सच है। तो भाई सच क्या है, इसके बारे में थोड़ा और विचार करते करते एक थ्योरी जो पहले सुनी हुई है वो कहता हूँ, हो सकता है वो सच है गलत है मुझे नहीं, कि हमारे आत्मा में एक अलग प्रकार की एनर्जी है, ईश्वर के पास भी एक एनर्जी है। तो ये कुछ एनर्जीज के फ्लोज होते रहते हैं, उसका कनेक्शन भी बनता रहता है। तो जब कोई मूर्ति किसी जगह स्थापित की जाती है, वहाँ बोलते हैं प्राण प्रतिष्ठा की गई है, अंग्रेजी में इसको बोलते हैं कॉन्सेक्रेशन किया गया है। तो जब कोई पहुँचा हुआ योगी उसका कॉन्सेक्रेशन करता है और उसकी प्राण प्रतिष्ठा करता है, तो वो अपनी आत्मिक एनर्जी को ईश्वर की एनर्जी से कनेक्ट करते हुए वहाँ एक एनर्जी का भंडार क्रिएट करता है। और जब हमारे जैसे साधारण व्यक्ति वहाँ जाते हैं तो उस भंडार से हमें फ़ायदा मिलता। तो ये एक थ्योरी है। अब इस थ्योरी का एक प्रैक्टिकल स्वरूप जो है, इसी थ्योरी का नहीं, मिलता जुलता एक और स्वरूप है जो आज के दिन में साइंटिफिक वर्ल्ड में प्रूवन है। उसके लिए 2-3 नोबेल प्राइज भी दिए जा चुके हैं। थ्योरी क्या था कि हम आज देखिए पूजा पाठ वगैरह सबके अंदर में थोड़ा जल का प्रयोग करते हैं, यज्ञ भी करते हैं तो उसमें भी जल का छिड़काव करते हैं। तो उसमें क्या महिमा है, उस जल के अंदर में वो कौन सी एनर्जी है। तो एक साइंटिफिक थ्योरी निकली, वाटर मेमोरी थ्योरी, कि वाटर के अंदर में मेमोरी होती है। तो 2 अलग तरीके से प्रूव हुए, एक जापान में प्रूव किया गया, एक यूरोप की साइंटिस्ट लोगों ने प्रूव किया। और कैसे प्रूव किया, जापान की साइंटिस्ट ने क्या किया कि कुछ बूंदों को लेकर के, माइक्रो बूंदों को लेकर के उसके अंदर में उसके सामने भाव प्रयुक्त किए। जैसे किसी ने भगवान के नाम लिए, किसी के अंदर में प्रयोग ऐसा किया गया कि जैसे गुस्सा का भाव दिया गया, और उन्हीं सभी बूंदों को अलग अलग जैसे भाव देते के साथ उनको रेफ्रिजरेट कर दिया गया। तो वो अलग अलग प्रकार के तरीके से सिंबल से वो रेफ्रिजरेट हुए, उनकी अलग अलग सिंबल्स बने। तो जो भाव प्यार वाले थे, ईश्वर भक्ति वाले थे, उनमें कंसिस्टेंटली बार बार वो एक्सपेरिमेंट करके पाया गया कि कंसिस्टेंटली उनमें उसी प्रकार के शेप्स बन रहे हैं, और जो भाव गुस्से वाले थे उनमें अलग प्रकार के शेप बन रहे हैं।
उसी थ्योरी से प्रूव हुआ कि वाटर जो है वो हमारे भाव को रिसीव करता है, वो आगे भी बढ़ाता है। और उसी प्रूव के लिए उन साइंटिस्ट को, नाम भूल गया, उन साइंटिस्ट को नोबेल पुरस्कार भी मिला। उसके बाद एक दूसरा एक्सपेरिमेंट फिर हुआ यूरोप में, वो तो और भी विचित्र है। उसने तो प्रूव कर दिया एकदम कि वाटर में मेमोरी है। और उसी प्रूफ से मैं एक और थ्योरी बताता हूँ जो है प्रसाद की थ्योरी, कि कैसे थोड़ा सा प्रसाद अगर पूरे कढ़ाई पर भोजन में मिला दिया जाए तो पूरा कढ़ाई प्रसाद बन जाता है। वो कैसे होता है? अब वाटर की थ्योरी वो यूरोप में जो प्रूव हुई वो बताता हूँ। जैसे 1930 के आसपास में एक साइंटिस्ट ने प्रूव किया कि अगर डीएनए के पार्टिकल्स एक टेस्ट ट्यूब के अंदर में प्योर वाटर में डाल दी जाए, डीएनए के पार्टिकल्स, और फिर एक पूरा डीएनए और डाल दिया जाए, तो बाकी डीएनए के जो पार्टिकल्स हैं वो उस पूरे डीएनए को देखेंगे, समझेंगे, सीखेंगे और स्वतः वो पार्टिकल जुड़ जाएंगे और डीएनए बन जाएंगे। तो वो पार्टिकल जो हैं उस बने हुए डीएनए से ज्ञान प्राप्त करते हैं पानी के थ्रू, और उसके बाद वो डीएनए खुद बन जाते हैं। फिर क्या किया गया? इस पानी के अंदर में अब वो ज्ञान आ चुका है। इस पानी का एक छोटा सा बूंद लिया गया, एक दूसरे टेस्ट ट्यूब में डाल दिया गया। अब उसमें ज्ञान आ चुका है तो वो पानी भी बुद्धिमान हो चुका है। अब उस टेस्ट ट्यूब के अंदर में वापस से डीएनए के पार्टिकल डाल दिए गए, तो पता चला पानी ने उस डीएनए को ज्ञान दे दिया, पार्टिकल्स को, और वो पार्टिकल्स फिर जुड़ गए। अब यही कोई साधारण पानी के अंदर में वो पार्टिकल्स डाल देते हैं तो वो डीएनए नहीं बनते हैं, जुड़ते नहीं हैं। लेकिन इस पानी में डाल देते हैं तो उसमें जुड़ जाते हैं। फिर इससे एक बूंद निकाल के दूसरे पानी में डाल दिया, फिर उससे एक बूंद निकाल के तीसरे में डाल दिया, फिर उससे निकाल के चौथे, ऐसे करके 100 अलग अलग ट्यूब में डालते चले गए, एक में एक बूंद, इस तरीके से कि साइंटिफिकली ये प्रूव किया जा सके कि जो 100वें टेस्ट ट्यूब में जो पानी की बूंद डाली गई उसमें पहले टेस्ट ट्यूब के पानी की बूंद का एक कण भी नहीं है। तो लास्ट तक क्या पहुंचा? सिर्फ ज्ञान पहुंचा, एक दूसरे को दे दे के। और फिर उस लास्ट टेस्ट ट्यूब के अंदर में 100वें में डीएनए के पार्टिकल जो डाले गए वो डीएनए वापस जुड़ के डीएनए हो गया। इस साइंटिफिक रिसर्च और थ्योरी से ये प्रूव हुआ कि पानी के अंदर स्वतः मेमोरी होती है। इसी थ्योरी पे हम कहते हैं जो सदियों से कि प्रसाद चढ़ाओ, भोग लगाओ, भाव दो, भाव उसमें चला गया। भाव उसमें जाने के बाद उसको हम लोग अपने मेन भोजन के अंदर में मिक्स कर देते हैं, बड़े कढ़ाई में भी मिक्स कर दिया तो वो पूरा भाव पूर्ण हो गया है, उसके अंदर वो भाव चला गया और सब लोग उसको प्रसाद समझ के खा सकते हैं। तो वही है, जब वहाँ पे मूर्ति रखी हुई है तो उस मूर्ति के अंदर एनर्जी का भंडार है। हम जितनी बार जाते हैं हम उसका कनेक्शन लेते हैं और हमको भी फ़ायदा होता है। तो ये 2-3 थ्योरीज़ हैं। शायद आने वाले समय में और बढ़िया साइंटिफिक तरीके से हम इन मल्टी थ्योरीज को प्रूव कर पाएंगे और हमारा विश्वास ईश्वर के प्रति और बढ़ जाएगा। मुझे भी यही अनुभव हुआ था वहाँ जाके कि हम लोग मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं रखते हैं, फिर भी हम लोग आते हैं। वो क्यों होता है? वो हमारे अंदर भाव है, श्रद्धा है हम लोगों के भीतर। और यहाँ आने के बाद जो वातावरण बनता है ना, उससे शांति, सुकून, और सबसे बड़ी बात है हम लोग जो आपस में मेल जोल बढ़ता है ना, उससे जो आनंद का भाव है वो प्रगाढ़ रूप से विराट रूप ले लेता है। बस यही हम अनुभव करने के लिए यहाँ आए और बहुत ही बढ़िया लगा आप लोगों के साथ। सबका शुक्रिया, सब लोगों ने बहुत ही आनंद से हमारा भी मान रखा, अपना भी सहयोग दिया। जो जागत है